नमस्कार। सोच विचार चैनल में आप सबका फिर से स्वागत है। तो आज का विषय है सर्दी, खांसी और जुकाम, जिसमें हम आपको बहुत ही गुणकारी रेमेडी और बहुत ही मैजिकल पॉइंट देंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए, हमारा शरीर जो है वो 3 भागों में बटा हुआ है, वात, पित्त और कफ। अगर शरीर में वात, पित्त और कफ का लेवल समान मात्रा में ना हो तो हमें बहुत सी बीमारियों का सामना करना पड़ता है। शरीर में बहुत सी बीमारियां उत्पन्न होती है, सर्दी, खांसी, जुकाम। इसका असर हमारी जो जठर अग्नि होती है उसके ऊपर पड़ता है। जब भी शरीर में कफ की समस्या हो जाए तो समझ लिए कि शरीर में फास्फोरस की कमी हो गई है। तो फास्फोरस की कमी को दूर करता है गुड़। इसलिए खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन जरूर करें। जब भी आपको बहुत ज्यादा सर्दी लगे और खांसी का ठसका महसूस हो तो गुड़ को जरूर चूसें, इससे आपको तुरंत लाभ होगा। तो देखिए, सर्दी 2 प्रकार की होती है, एक अंदरूनी और एक बाहर की। जो बाहर की सर्दी होती है वो हमें जैसे ठंडी हवा, बर्फ, इसके संपर्क में आने से बाहर की सर्दी होती है। जो अंदर की सर्दी होती है वो हमें खाने की वजह से, कफ जमा होने की वजह से, खाने की तासीर की वजह से अंदरूनी सर्दी होती है। तो सर्दी में जितनी भी आप दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, सोच समझ के दवाइयों का इस्तेमाल करिए, क्योंकि हमारे घर के अंदर ही बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसका हम बहुत लाभ ले सकते हैं। तो हम घर की रेमेडी के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आता है अदरक। अदरक भोजन को हजम करने में सहायक होता है और खांसी, सर्दी, जुकाम के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। मौसमी जो फ्लू होते हैं जैसे बुखार वगैरह, इसके लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। अस्थमा और डायबिटीज के लिए, डायबिटीज के मरीजों के लिए, डायबिटीज के लेवल को कम करने के लिए अदरक बहुत ही गुणकारी है, इसका इस्तेमाल जरूर करें। फिर बात आती है, जब भी आपको बहुत तेज खांसी हो तो आप छोटा सा गुड़ का टुकड़ा मुंह में रखें और उसे चूसें, तुरंत खांसी बंद हो जाती है। और आपको सर्दी, जुकाम और खांसी ये तीनों ही हो, एक साथ हो, तो हमारे दादी नानी के बताए गए नुस्खे वही अपने पुराने वाले 100% कामयाब। अदरक का रस 2 चम्मच, 2 चम्मच शहद, 5 चुटकी काली मिर्च पाउडर, 5 चुटकी दालचीनी का पाउडर, इन चारों के मिश्रण को एक कटोरी में लीजिए, घोलिए और हल्का सा गुनगुना कीजिए और चम्मच से चाटते रहिए। सुबह शाम ये रेमेडी आपको करनी है। आपका पुराने से पुराने खांसी, जुकाम और सर्दी 2 दिनों में छू मंतर हो जाएगा। फिर तीसरी बात आती है कि सर्दी में अचानक जब सर्दी लगती है तो नाक से पानी, टपाटप पानी बहने लग जाता है और छींकें चालू हो जाती है। बार बार सर्दी जुकाम से सर में दर्द होने लगता है। तो उसका बहुत ही आसान उपाय है कि आप 3 या 4 अखरोट लें, उसको तोड़ ले, उसकी गिरी ले, उसको भिगोना नहीं है, उसको डायरेक्ट गिरी को खा जाइए। 3 या 4 अखरोट खाने हैं आपको। आप देखेंगे कि 1 घंटे के अंदर अंदर जो आपके नाक से पानी टपाटप बह रहा था और सर में दर्द हो रहा था वो आपका तुरंत ठीक हो जाएगा। ये आजमाया हुआ है मेरा, मैं इसलिए आपको बता रही हूँ कि आपको 4 अखरोट खाने हैं। मुझे नहीं लगता कि आपको वापस से फिर ये अखरोट खाना पड़ेगा, क्योंकि पहले ही रेमेडी में सर्दी और जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाता है। अगर आपको फिर जरूरत लगे तो आप अगले दिन फिर से इस रेमेडी को लीजिए। आपको कोई मेडिसिन खाने की जरूरत नहीं है, देसी उपचार से आप तुरंत ठीक हो जाओगे। फिर बात आती है चाय की। चाय दूध वाली हो या फिर पानी वाली हो, आप उसमें अदरक डालें, अदरक को पीसें, उसमें डालें और उसके थोड़ा अच्छे से बॉईल करें और उसकी चाय पीजिए। उसकी चाय पीने से जो अंदर छाती के अंदर बलगम और कफ जमा रहता है वो बाहर नहीं आता है। उसकी वजह से हमको बहुत सूखी खांसी आती है, गले में, टॉन्सिलों में दर्द होने लग जाता है। उसका बहुत ही रामबाण इलाज है कि आप अदरक की चाय पिएं
अदरक की चाय पीने के बाद आप देखेंगे कि 1 घंटे के अंदर ही जो हमारा कफ होता है वो बाहर आने लग जाए। जैसे आपको कफ आए तुरंत जाके उसको थूकें और बार-बार आपको आता रहेगा तो आपका गला साफ होता जाएगा और आपकी छाती हल्की होती जाएगी। इस रेमेडी को जरूर फॉलो करें। हींग लगे ना फटकड़ी, दवाई खाने से अच्छा है कि आप घर की जो रेमेडी होती है उसका इस्तेमाल करें। फिर हम अभी बात करेंगे, मैंने आपको ये 3-4 घर की रेमेडी बताई है। इसमें गुड़ को जरूर शामिल करना है, खाना खाने के बाद जरूर गुड़ का इस्तेमाल करना है। गुड़ हमारे शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है, सर्दियों में तो ये बहुत ही लाभकारी है। और सर्दी में जूते और चप्पल पहन के घूमना है, ठंडा पानी नहीं पीना है, खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना है। सर्दी में मूंगफली और तली हुई पिन्नियाँ, लड्डू वगैरह ये जो हम सब घर में बनते हैं, खाते हैं, इसको खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना है। जैसे आप पानी पियोगे तो कफ की समस्या तुरंत हो जाएगी और आपको खांसी, सर्दी, जुकाम ये तीनों एक साथ पकड़ लेंगे। तो इसलिए जब भी मूंगफली वगैरह खाओ तो 1 घंटे तक पानी कभी मत पियो, उसके बाद आप पानी पिए और पानी भी ठंडा मत पिए, गुनगुना पानी पिए। इससे आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अभी हम बात करेंगे एक्यूप्रेशर पॉइंट की। तो देखिए ये जो हमारा हाथ है, ये हमारे अंगूठे के नीचे जो 3 लाइनें हैं, 1, 2, 3, इन तीनों लाइनों के अंदर मैजिक छुपा हुआ है। किसका? हमारी जो खांसी में ठसका आता है, हम बात करते करते एकदम ठसके वाली खांसी आती है तो हम हिल जाते हैं उस खांसी को करते करते। उसको रोकने के लिए, और जब हम रात को सोते हैं तो सोते समय बहुत भयंकर खांसी शुरू हो जाती है, उसको रोकने के लिए ये मैजिकल पॉइंट हमारे अंगूठे के अंदर है। बस आपको इतना सा ख्याल रखना है कि ये जो हमारी दोनों उंगलियां हैं, ये इस उंगली का इस्तेमाल हम पुरुषों के लिए करेंगे, फिर वो बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, और इस उंगली का इस्तेमाल हम स्त्रियों के लिए करेंगे, महिलाओं के लिए करेंगे, चाहे वो बच्ची हो, जवान हो, बूढ़ी हो, इससे कोई मतलब नहीं है। याद रखिए, इस उंगली से पुरुषों के लिए और ये स्त्रियों के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे। करना क्या है, अपना हाथ ऐसे रखना है, ये इस उंगली को नीचे रखना है और इस उंगली को ऊपर रखना है। ये जो हमारी लाइन है इसके सेंटर में आपको ऐसे, और अपने हाथ से करना है, दूसरे हाथ से नहीं करना है। ये आपको अपने हाथ से करना है, तभी आपको फायदा देगा। क्योंकि देखिए, एक स्वस्थ इंसान जो होता है, जो शुद्ध इंसान होता है, अगर किसी बीमार इंसान को टच कर ले तो बीमार इंसान स्वस्थ इंसान की एनर्जी को तुरंत कैच करता है। इससे अच्छा भला आदमी एकदम बीमार हो जाता है। इसलिए बीमार आदमी को नहीं टच करना चाहिए और अपने आप का ख्याल रखना चाहिए। तो बात करते हैं इस जो मैंने आपको पॉइंट बताया, यहाँ पे आपको सेंटर में ये उंगली रखनी है, फिर ये जो ऊपर की लाइन है इसमें सेंटर में उंगली रखनी। ये जो भी आप पॉइंट देख रही हैं ये पुरुषों के लिए है, यानी एनर्जी देना और एनर्जी लेना, साउथ नॉर्थ, साउथ पोल और नॉर्थ पोल। ये जो मैंने आपको बताया ये ऐसा आपको करके रखना है, तब तक करके रखना है जब तक ठसका खत्म ना हो जाए। आप देखेंगे कि 1 ही मिनट में ठसका खत्म हो जाता है। फिर हम करेंगे ये उंगली और ये उंगली, ये दोनों का इस्तेमाल करेंगे। ये लेडीज के लिए है, इसी बात का ध्यान रखना है। सेम वही सेंटर में रखना है। ये जो लाइनें हैं अपने हाथ अंगूठे की एकदम सेंटर में रखना है। आप देखेंगे कि इस पॉइंट को करते ही आपके गले के अंदर जो दर्द हो रहा है और जो खांसी का ठसका आ रहा है वो एक पल में खत्म हो जाएगा। तो याद रखें, ये लेडीज के लिए है और ये जेंट्स के लिए है। बगैर मेडिसिन के आप इसका उपयोग करें और एक पल में राहत पाएं। तो अब हम बात करेंगे एक्यूप्रेशर पॉइंट की। तो देखिए, जो कॉमन कोल्ड होता है, यानी जो बाहर की सर्दी, बात जिसको बात बोला जाता है, जो वो सर्दी होती है, अगर किसी को बाहर की सर्दी लग जाए और पसीना आना बंद हो जाए और भयंकर सर्दी हो जाए तो डॉक्टर की भाषा में उसे कॉमन कोल्ड कहते हैं। तो इसके लिए आपको LU7 पॉइंट का इस्तेमाल करना है, जो कि आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाया जा रहा है। उसका आपको इस्तेमाल करना है और उसको 2-3 बार
उस पॉइंट को दबाना है, प्रेस करना है। देखिए, वैसे तो ये जो आपको पॉइंट बताए जा रहे हैं, इसको आपको मैग्नेट के साथ ही लगाना चाहिए। ये जो मैग्नेट होते हैं इसके साथ आपको बहुत अच्छा ही रिजल्ट मिलता है, क्योंकि अगर आप कुछ और लगाएंगे तो कोई सीड वगैरह का इस्तेमाल करेंगे तो उसका इतना फायदा नहीं होगा। इसके लिए आपको प्योर मैग्नेट होते हैं, प्योर छोटे छोटे से मैग्नेट होते हैं, वो मैग्नेट येलो और वाइट कलर के होते हैं। उन मैग्नेट को ही आपको इस्तेमाल करना है। जब भी आपको मैग्नेट का इस्तेमाल करना है तो जो उसका वाइट वाला पॉइंट होता है वो आपकी स्किन को टच होना चाहिए, जो येलो वाला होता है वो बाहर की तरफ होना चाहिए। ये मैग्नेट लगा के आपको ऊपर से टेप लपेट देना है और ये मैग्नेट आपको कम से कम 6 या 7 घंटे के लिए लगा के रखना है, जब तक आपको सर्दी ठीक ना हो जाए। अभी हम दूसरा पॉइंट के बारे में बात करते हैं, जो बाहरी पॉइंट होता है। ये जब भी आपको खांसी, जुखाम और बुखार हो जाए और गले में खिच खिच हो जाए, ये पॉइंट आपको तभी लेना है। ये पॉइंट है LU11। इस पॉइंट को लगाने से आप देखेंगे कि आपको बहुत ही चमत्कारी रूप से राहत मिलेगी। और इस पॉइंट को भी आपको वही जो मैंने आपको वियोल मैग्नेट बोले हैं, उसी से आपको इनको दोनों हाथों पे लगाना है। दोनों हाथों की उंगलियों में जो आपको स्क्रीन में दिखाया जाएगा उसको लगाना है, और वो भी आपको 6 या 7 घंटे तक लगा के रखना है। आप देखेंगे कि इस पॉइंट से आपको सर्दी, खांसी, बुखार और जो गले में खिच खिच होती जा रही है, उससे आपको बहुत लाभकारी असर होगा। तो अगर आपके पास ये मैग्नेट नहीं है तो आप नीचे दिए गए नंबर से ये मैग्नेट मंगवा सकते हैं। तो सर्दी में आपको इन सब बातों का ख्याल रखना है। तो आपने देखा कि मैंने आपको कितनी अच्छी जानकारी दी है, होम रेमेडी भी दी है, एक्यूप्रेशर पॉइंट भी दिया है। तो मैं आशा करती हूँ कि आप इनको जरूर फॉलो करेंगे और इस सर्दी में अपने आप को तंदुरुस्त पाएंगे और अच्छा रखेंगे। तो अगले एपिसोड में आपसे फिर से मुलाकात होगी एक नए विषय के ऊपर। तब तक के लिए हरे कृष्णा।